कभी आपके ईयरफोन में एक बड्स में आवाज आ रही हो और दूसरे में बिल्कुल सन्नाटा, और आप सोच रहे हो कि लो अब तो ये भी खराब हो गए। रुक जाओ, कोई नया ईयरफोन खरीदने की जरूरत नहीं है। हर फोन में एक छुपी हुई सीक्रेट सेटिंग होती है जो आपके ईयरफोन को फिर से जिंदा कर सकती है। बस अपने फोन की सेटिंग्स में जाओ, एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करो और फिर हीयरिंग एनहांसमेंट में स्क्रॉल करो। अगर गलती से बड्स की आवाजें आगे पीछे हो गई हैं तो उस स्लाइडर को बीच में ले आओ और बस आपके ईयरफोन फिर से बिल्कुल नए जैसे लगेंगे। और हाँ, कुछ भी करने से पहले मुझे फॉलो कर लेना, नहीं तो दोबारा ये ट्रिक भूल गए तो वीडियो ढूंढते रह जाओगे।